जी अस्सलाम वालेकुम। सुनाइए क्या हाल चाल है आपका, और बताएं जी। और सुनाइए क्या हाल चाल है आपका। ये मैंने कुछ पैरेट लाए हैं, मैंने कहा जी दोस्तों को ये कुछ अच्छी ब्रीडिंग दिखा दूँ। और ये मैंने नया इनका पिंजरा तैयार किया है, और ये देखें जी आप, ये बहुत अच्छी ब्रीडिंग है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ जी ये ब्रीडिंग जी। चलो आए मैं आपको दिखाता हूँ जी ये इनकी ब्रीडिंग दिखाना जी। ये मेरे पास बहुत है, ये मेरे पास पहला जोड़ा था और इसने बहुत अच्छी ब्रीडिंग की है। और अब मैं दूसरी गली में जा रहा हूँ, इसमें भी देखें जी बहुत अच्छा रिजल्ट है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है जी। ये कुछ बच्चे हैं, बेबीज हैं, ये मार चुके हैं जी। ये कुछ बेबी हैं और ये इसमें भी 2 अंडे हैं, काफ़ी अच्छी रिजल्ट है। और आगे वाह, इसमें भी 2 अंडे हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसमें। और इसमें अभी 1 अंडा है, और इसके 2 ही बच्चे थे और एक उसका था, ये मार चुके हैं सर्दी की वजह से। और चलो मैं आपको ऊपर ले जाता हूँ, ये ऊपर वाला पोर्शन है, इसमें भी 1 अंडा है, और ये दूसरा पोर्शन है, और इसमें 2 अंडे हैं जी। इसमें 2 अंडे हैं, और ये आगे है जहाँ से, इसमें भी 2 अंडे हैं, और यह हरी डोली है ये, इसमें भी 2 अंडे हैं जी। इस तरह काफ़ी अच्छा रिजल्ट निकल है। और अब आपको उधर ले जाते हैं जी। चलो आप जी, चलो आपको इधर दिखाता हूँ कि ये मादी है, ये नार है, और चलो आपको दिखा दें। चलो जी, इसमें भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। और चलो वाह, इसमें तो 1 अंडा आ गया, और इसमें भी गाइस वालेकुम अस्सलाम। वो बच्चे जड़े मार